हेलो दोस्तों, डिज़ाइन पैरामीटर में आपका स्वागत है। तो ये आप देख रहे हैं कि आज हमारी स्लैब जो है कंप्लीट हो गई है। स्लैब क्लास कंप्लीट हो गया है। एक पीछे हमारा सब कंप्लीट हो गया है और ये वाला हिस्सा हमारा शंख स्लैब का बनेगा। तो ये वाला हिस्सा है और एक ये छोटा चैम्बर है यहाँ पर। ठीक है, ये हमारे पाइप का आउटलेट्स है। यहाँ पर किचन आने वाला है, यहाँ पर वॉश एरिया रहने वाला है और एक ही पाइप सामने आपको दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है आपको। ये वाला जो है हमारा ऊपर की वॉश एरिया रहने वाला है। ये हमारी बोरिंग है और आप ये देख रहे हो कि ये सरिया डायरेक्ट होता है। इसलिए सरिया हमने स्लैब में से निकाल लिए हैं, स्लैब में से, और इनके यहाँ से स्टेयर केस स्टार्ट हो रहा है। ये स्टेयर केस से स्टार्ट होकर इसमें मर्ज